हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। तो आज हम लोग करने वाले हैं, पहले अपन लोग इसका दिखा देते गाइस। गाइस ये है मेरी घर की बैल्कनी, जो कि आपको बताइए अच्छा व्यू दिखता है। बस मेरे घर के नीचे कुछ तो दिखाओ आपको, देखना है। ये देखो गाइस, 1 2 3 गाइस, देखो गाइस, हार्ली डेविडसन गाइस, ये अपनी गाड़ी गाइस, रियली में अपनी गाड़ी है। ये थार है गाइस। बट हाँ, एक चीज़ तो बोलने भूल गया, लाइक शेयर सब्सक्राइब टू आवर चैनल। और आगे आगे आपको क्या चाहिए वो कमेंट करो गाइस, तो मेरे को क्या पता चलेगा मैं क्या क्या बना सकता हूँ। मैं मैगी बना सकता हूँ, मैं गेमिंग कर सकता हूँ। कमेंट क्यों नहीं करते? मैंने एक तो गेमिंग की वीडियो डाली है और मैं गेमिंग फिर से डालने वाला हूँ। तो गाइस चैनल सब्सक्राइब। तो आज आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि मेरे पास कितनी कार कलेक्शन है, जो कि इधर थे गाइस। ये एक गाड़ी जो निकाली नहीं है मैंने, और बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, इसके लिए मैंने निकाली नहीं है गाइस। आपको दिखना बिल्कुल नहीं, बट मैं नहीं दिखाने वाला आपको, क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आप सब्सक्राइब करो फिर मैं दिखाऊंगा। और अभी मैं कुछ नहीं, मेरी तो एग्ज़ाम ख़त्म हो गई गाइस, और आप बोलते रहेंगे कि मेरे आँख लाल हो गई है, तो वो एक इन्फेक्शन है गाइस। तो ये देखो गाइस, आपको मेरी कार कलेक्शन दिखानी ही पड़ेगी। दिख रहा है? कुछ दिख रहा है आपको गाइस? ये देखो गाइस, ये बिल्कुल ही अच्छी वाली गाड़ी है, डाई कास्ट कार्स गाइस देखो। सो गाइस अपन लोग पहले आते हैं हमारे होटवेज में। चलो गाइस देखते हैं इस होटवेज को। ये है गाइस, मेरे को ये हमारे गेस्ट ने दी है, मतलब ये सब गाड़ियाँ हमारे गेस्ट ने दी है, जो कि आए थे गाइस। किधर से आए रहेंगे? यूके गाइस, उत्तराखंड नहीं, मतलब यूनाइटेड किंगडम गाइस। ये देखो गाइस क्या दिखती है, ये रियल हॉट व्हील है गाइस, मैं मजाक नहीं कर रहा है। ये देखो दिखा रहेगा इधर। हाँ जी हाँ, तो गाइस ये हो गई है। और अभी ये सवार हो गाइस, ये हॉट व्हील की है। इसका नाम मतलब इसकी कंपनी फोर्ड है, बट ये इसका नाम है सबारो गाइस। ये मैंने ली थी खुद से, मेरे पैसे से गाइस। ये हॉट व्हील ही है, एक असली वाली हॉट व्हील है गाइस, सच में यार, यकीन करो। ये देखो इसके टायर्स मॉडलेड है। ये मुझे करीब 500 की मिली है। और अभी ये देखो 3 गाड़ियाँ हो गए हैं गाइस। ये भी उन्होंने ही दी थी मुझे, गेस्ट ने, जो कि उधर से आए थे। वो भी हॉट व्हील ही है गाइस। ये देखो, अरे गाइस ये ट्रिक्स पे मारती है गाइस। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा इसमें से ये गाड़ी पसंद है। आप बोलो आपको कौन सी गाड़ी पसंद है? ये गाइस। तो अभी पहले देख लेते हैं सब गाइस। ये एक रैली कार है, और ये भी एक रैली कार है, ये भी एक रैली कार है। ये गाइस आपने देखी रहेगी, ये फोर्ड की है, ये मुझे पता नहीं इसका नाम, बट ये गाइस रैली कार है, 87 लिखा है गाइस। ये तो सबको ही पता चला होगा ये कौन सी गाड़ी है, सबको ही पसंद आती रहेगी। ये तो सुपरा है गाइस, टोयोटा की गाइस। तो इसे रखते हैं बाजू में। ये एक सुपर कार, वो तो आपको पता ही है, ये भी एक रैली कार है गाइस। ये तो भाई, ये मुझे भी पसंद है थोड़ी थोड़ी।
अभी आते हैं ये वाली गाड़ी पर। ये मुझे मेरे भाई ने गिफ्ट की थी और मैंने ये क्या किया है देखो इसका हाल। मुझे ये बहुत सालों पहले मिली थी जब मैं छोटा था। तो ऐसे रखते बाजू में गाइस। ये पता नहीं मुझे, ये पंजाबी लोग चलाते गाड़ी। तो अभी बढ़ते हैं हमारे डाइकस्ट कार कलेक्शन में। और गाइस ये है कावासाकी, जो कि आपको पता ही रहेगा। तो अभी बढ़ते हैं। तो गाइस ये अपनी एक फर्स्ट वाली डाइकस्ट कार, बट ये मुझे लास्ट में मिलेगा। सबसे फर्स्ट मेरी गाड़ी थी ये गाइस, ये डिफेंडर। जी हाँ, ये देखो। और फिर मुझे ये वाली गाड़ी मिली और फिर ये मिली गाइस। ये आपको पता ही रहेगा, ये लैम्बोर्गिनी है। और ये तो गाइस और ये देखो, इसमें बहुत सारे टाइप्स, मतलब इधर ये भी है देखो, सूट कैसे जो निकलता है, अभी नहीं निकल सकता। और इधर स्टीयरिंग भी इसकी काम करती है। इसके अंदर स्टीयरिंग गाइस देख लो, आपको देखना नहीं मिलेगा गाइस। देखो गाइस अंदर का व्यू गाइस, बहुत ठीक है गाइस ये गाड़ी, बहुत गाइस। इसके दरवाजे भी कट साइज है। ये भी भाई क्या गाड़ी दिखती है बताया गाइस ये। और ऊपर से दौड़ने भी इसके सस्पेंशन है गाइस। ये पीछे वाले गाइस, इसमें मैकवील भी है। ये लाइक मैकवील मेरे को। $774 गाइस का गाड़ी है ना गाइस। जी हाँ, तो अभी बढ़ते हैं आगे। अभी लेते हैं अपन लोग अपनी फर्स्ट कार। और ये तो मुझे मेरे आत्या ने दी है। ये क्या है गाइस? ये जीप है 4x4 गाइस। इसमें है ना, ये भी दिखती है बहुत अच्छी से। ये देखो गाइस, ये चलिए अभी आते हैं, बढ़ते हैं आगे। इसमें तो भाई ये मेरी लवली फर्स्ट कार थी गाइस, सच्ची में। ये देखो गाइस, ये मैं जब ली थी जब मैं 9th का था। इसमें L6 इंजन है और ये सबकी बाप है गाइस, सच में सबकी मम्मी है। मम्मी नहीं, पापा है ये, पापा थार का पापा है ये गाइस। डिफेंडर या गाइस, ये देखिए इसका लुक गाइस, मेरी ड्रीम कार है गाइस ये। और इसमें देखो गाइस, ये डब्बा भी निकलता है। इसमें अभी इसके टायर भी अच्छे से है, मतलब डिफेंडर के फुल। और ये 110 है गाइस, 90 नहीं 110 है गाइस। इसके अंदर मैंने कुछ तो रखा है गाइस, देखिएगा। ये डायमंड है भाई, बनकर ये देखो गाइस, इसमें लैडर है गाइस, लैडर। बट इसके दरवाजे भी खुलते हैं गाइस। तो ये अभी मैं इसके अंदर एक स्टीयरिंग है, वो भी रियल वाली गाइस। आई स्वेयर गाइस, मुझे बहुत पसंद आई थी। तो चलो अभी इसको आगे रखते हैं और आगे बढ़ते हैं, जो कि है गाइस आपको पता ही रहेगा, आपकी फेवरेट रहेगी जी क्लास। यो गाइस G63, जिसमें V12 इंजन है गाइस। इसके मिरर्स भी, हाँ उसके भी मिरर्स ये फिर गए गाइस, बट ये इसके मिरर्स गाइस मुझे बहुत पसंद आई थी। और इसमें देखो मैंने क्या रखा है, जी हाँ हीरा। अरे भाई हीरा है गाइस। ये देखिए गाइस, इसमें ओए इसके पीछे के दरवाजे भी खुलते हैं, मतलब पीछे ही है क्या, सब दरवाजे खुलते हैं इसमें। ये गाइस
इसकी सीट आगे पीछे होती है गाइस। और इसमें कुछ भी नहीं है, बस इसका नट भी खुलता है। ये देखो गाइस, V12 इंजन। और एक चीज, इसके लाइट्स मतलब सेम नहीं है ना इसमें, तो इसे भी भगा देते हैं यहाँ से। गाइस अभी आते हैं गाइस, ये है मेरी ड्रीम बाइक गाइस रियल में। इसकी चालू भी नहीं हो रही। चालू हो गई थी गाइस। गाइस इसमें है ना एक्सीलरेटर, ये भी घूमता है गाइस। ये मुझे गिफ्ट में है, इसमें चाबी भी है गाइस। ये देखो गाइस, ये सस्ती चाबी गाइस। गाइस मेरे पास और सारी बहुत गाड़ियाँ है, बट वो मैं दिखा नहीं पाऊँगा। और इसमें है ना गाइस, इसमें पानी डालते हैं और फिर इधर से पानी भगवान और एक्सीलरेशन दिया तो ये टायर चलता है, जो कि मैं अभी हाथ से चला रहा हूँ। वाओ गाइस, आई लाइक दिस कार गाइस। लिंक इन डिस्क्रिप्शन में है ये गाड़ी, आपको खरीदनी तो खरीद लो। अगर आप इंडिया में रहते हो और आपको ये बाय करनी है और आप APMC के बाजू में ही रहते हो, मतलब कौन से भी दुकान में जाओ, मतलब ऐसे किड्स स्टोर, मतलब ऐसा, मतलब अरे वो टॉय स्टोर होता है ना, उधर जाओ और उसे बोलो कावासाकी निंजा की H2R की XLG ये वाला डब्बा है क्या। ये देखो आपको ये वाला डब्बा दिखेगा, ये वाला डब्बा गाइस, इसमें सब कुछ है गाइस। देखो ओ इसमें आ जाता है अलॉय, acoustic optic, activate linkage, atomizing scale। गाइस बहुत अच्छी गाड़ी है, अगर आपको चाहिए लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यस, जो लाल है वो वाइट कर दो गाइस, और लाइक शेयर सब्सक्राइब।